दोस्तों, हमारे समाज में हमारे बड़े बुजुर्ग, हमारे अभिभावक ये हमको बताते आ रहे हैं कि नहीं, हमें फल, सर्दी खांसी यदि हो तो उसमें नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, और ऐसा भी कहा जाता है कि डॉक्टर बताता है कि फल नहीं खाना चाहिए सर्दी खांसी हो जाए तो, या सुबह खाली पेट फल नहीं खाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, बात यह नहीं है, हकीकत यह नहीं है। और ऐसा हमारे समाज ने, हमारे डॉक्टर ने हमें बताकर और हमें सच्चाई से दूर कर दिया है। असली जो दवा है, सर्दी खांसी बुखार, ये सब उस फ्रूट्स में छिपा हुआ है। लेकिन इसमें कुछ मार्केटिंग को प्रमोट किया गया है। यदि हम फल खाने लगे तो हम तो बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे, और हम ठीक हो जाएंगे तो फिर हमें उस सो कॉल्ड डॉक्टरों की क्या ज़रूरत होगी, जो आज बड़े बड़े हॉस्पिटल खोलकर और हमारा इंतज़ार कर रहे हैं दिन में लूटने के लिए। लुटेरे तो रात में भी लूटते हैं, लेकिन वो दिन में भी और आपके सामने आपको आपकी सहमति से वो लूटेंगे। और ऐसा इसलिए होता है कि आप इस सच्चाई को स्वीकार नहीं करते। दोस्तों, मेरा कहना है कि आप जब भी सर्दी खांसी बुखार या कोई भी बीमारी हो, उसमें फल खाना छोड़िए मत। आप खाकर देखिए तो सही। सर्दी खांसी की दवा आप जितना ही सिट्रस फ्रूट खाएंगे, नारंगी, मौसमी, अनानास, इसमें छुपा हुआ है, और यही दवाई है। ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, आपकी इम्यूनिटी को पावर देता है, ताकत देता है, और आपका इम्यूनिटी आपकी बीमारी से लड़ती है, आपका बॉडी आपको हील करता है, न कि वो सो कॉल्ड एलोपैथ केमिकल वाली दवा। तो आइए आज हम संकल्प करते हैं कि हम कुछ भी करेंगे पहले उसे जांचेंगे, परखेंगे। अरे हमने मान लिया है कि हाँ, फल खाने से सर्दी खांसी बढ़ जाएगा और उसमें सुधार नहीं होगा, लेकिन हकीकत यह नहीं है। हकीकत यह है कि सर्दी खांसी की दवा ही फल है। क्योंकि जो चीज़ हमें नहीं खाना होता तो वह गॉड ने बनाया नहीं होता। यदि वो फल, वो फ्रूट्स हमें सर्दी में मिल रही है तो इसका मतलब सर्दी में हमें खाना है, और वही तो हमारा भोजन है जो प्लांट पौधों से प्राप्त है। मनुष्य ने अपने स्वाद के लिए, अपने सुविधा के लिए हमारे भोजन को ऑपरेशन करके उसको इस तरह से बना दिया कि हमें टेस्ट, स्वाद के अलावा कुछ नहीं, उसे वो भोजन हमारे बॉडी को हील नहीं कर रहा है। दूसरा मिथ है कि हमें दूध हमेशा पीते रहना चाहिए, जबकि एक इंसान ही है जो दूध पीता है और ज़िंदगी भर दूध पीता है, और वो भी दूसरे जानवरों का, दूसरे स्पीसीज का। जबकि हकीकत यह है कि हम बिना दूध के ही स्वस्थ रहते हैं, हमें दूध की कभी कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। जिस तरह से जंगलों के अन्य जानवरों को कभी दूध जीवन भर नहीं पीते देखा गया है, वो जीवन भर दूध नहीं पीते हैं, उसी तरह से मनुष्य के लिए भी जीवन भर दूध की आवश्यकता नहीं है। उसके लिए दूध तभी तक ज़रूरत है 2 से 2.5 साल 3 साल तक, जब तक अपने माँ की दूध मिलती रहे। हम जीवन भर दूध पीते हैं और हम बीमार भी रहते हैं, लेकिन कभी हमने कारण जानने की कोशिश नहीं की। जब भी हम बीमार पड़ते हैं भागते हैं हॉस्पिटल की तरफ। तो हमें इस बातों को जानना पड़ेगा, हमें वह नॉलेज अपने आप में हासिल करनी पड़ेगी। और वह नॉलेज क्या है? लौटो प्रकृति की ओर। यदि हम प्रकृति से जुड़ते हैं, प्रकृति के साथ चलते हैं, प्रकृति का बनाया फूड खाते हैं, प्रकृति के दिए हुए फील्ड, ज़मीन में हम खाली पैर चलते हैं, उससे जुड़ते हैं, उस पे सोते हैं, प्रकृति का दिया हुआ सनलाइट हम लेते हैं, खुली हवा में ज़िंदगी जीते हैं, और ये तमाम साइंस के दिए हुए जितने भी सुविधाएं हैं, उनका यदि हम परित्याग करते हैं तो मेरा कहना
बिल्कुल सत्य होगा कि हम कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। और सारे भी बहुत सारे मिथ हमारे समाज में इन सोकल डॉक्टरों के द्वारा और हमारे बुजुर्गों के द्वारा, चूंकि उन्होंने इसका कोई प्रैक्टिकल नहीं किया और इसका प्रयोग नहीं किया, और उनको भी उनके पूर्वज जो बता दिए उनको वो हम में ट्रांसफ़र करते रहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ ज़रूरत इस बात की है कि हमें खुद पहले प्रयोग करना चाहिए और तब फिर अपनाना चाहिए। तो आज से हमें कोई भी बीमारी, कोई भी परेशानी यदि आती है तो हमें फ्रूट्स सेवन करना चाहिए, हकीकत यह है। और दूध हमारे लिए जीवन भर की ज़रूरत नहीं है। दूध तभी हम खाएं, तभी पिएं जब वह प्राकृतिक दूध हो, वह नेचुरल दूध हो, जो नट्स मिल्क हम बनाकर पीते हैं। इसका वीडियो आगे हम बनाकर डालेंगे।